दोस्तों ये गाड़ी तैयार हो गया, देखिए दोस्तों। सही है, आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कैसा लगा मेरा काम। अब वो सोनू का नंबर है? कौन सोनू? मनी पोखरी वाला? नहीं। हाँ नहीं, काम में नंबर गुम हो गया सब। कौन सा? उसका नहीं आता इसका भी हल्का हल्का वाइब्रेट होता है ना, पूरा सामान का आवाज़ निकलता है एक साथ। देखिए आपके अंदर ज़्यादा रहता है। अब हम 3 को ऊपर नहीं जाता, जल्दी 3 तक आता है। अभी वो करो, इसको पाइप लगा रहने दो, ठीक है। अब स्टार्ट करो। ऑन कर दे। चलो ऑन नहीं है। एक इसका आवाज़ हो गया, हल्का एक्सीलेटर दो। अभी को पकड़। ये आवाज़ कहाँ से आ रहा है देखो। आगे ऊपर डालो, वीडियो साइड दो। वो है ना, वही एक पूछ रहा हूँ आपसे। साइलेंसर करने में, क्योंकि ये मैं पहले भी सॉल्व कर चुका हूँ, ठीक है। ये प्रॉब्लम मैं दिखाता हूँ तुम्हें, तुम देखने से तुम्हें पता चल जाएगा। और गाड़ी मिस भी कर रहा है, ये सफाई भी कर देना। सफाई तो करूँगा, पहले रोलर को सॉल्व कर। ढक्कन रख इधर, इधर देखना, वो सिंपल सा प्रॉब्लम है। वो कैसे सॉल्व करता है वो देखो। इसको और ऊपर में ये रखा, देखो ना यार, थोड़ा दिमाग लगाया करो ना, इसमें फिर नहीं आएगा। पलटी करके रखना चाहिए। क्यों हम कर रखे उस पल्ली और प्लास्टिक के ऊपर रखो, उसको पलटी कर दे, प्लास्टिक इस पे कुछ नहीं है, प्लास्टिक इसको पकड़ो। तुम जो बोल रहे हो साइलेंसर टाइप का नहीं ले, वो सब कर दूंगा, ठीक है। लेकिन फिर भी वो आवाज है ना, भागेगा नहीं। अब आपको जो लग रहा है वो करिए। हां वो मैं करूंगा, तुम्हारा भी कर दूंगा, ठीक है ना। तुम जो बोल रहे हो वो कर दूंगा। आप भी दिल का सुन लीजिए, दोनों सही है ना। अब देखना आवाज कहां भागता है, तुम देख लेना, ठीक है। मेरे वाला आवाज देना, अभी फटक से घूम जाएगा। और कुछ नहीं, ये प्लेट का आवाज जैसा स्पीड लेता है ना। मैं समझ गया, क्योंकि मैं तुम बोला ना भाई, ये बॉडी वाइब्रेशन एक्स्ट्रा आवाज आता है, ठीक है। बहुत खतरनाक आवाज आता है। ये भी बहुत ज्यादा आवाज बिना साइलेंसर, कमरे का साइलेंसर में नहीं होता है। अब लाउड साइलेंसर लगाएंगे पता नहीं चलता है, वो पता नहीं चलता, उसका ही वाइब्रेशन होता है ना, साउंड का। जब साउंड देता है कितना खतरनाक वाइब्रेशन करता है उसका, इसलिए उसका इतना इफेक्ट पता नहीं चलता, बॉडी का आवाज सुनाई नहीं देता। जब कंपनी का साइलेंसर लगाएगा तो वो स्मूथ रहता है आवाज, तो जितना भी बॉडी का आवाज है क्लियर सुनाई देता है। तो समझ कर लो किसना नाम बहुत ज्यादा बताते हैं। हम अभी कुछ निकाल उठा, अभी इसमें पेट्रोल डालते हैं, थैंक यू। इसमें देने लग गया। देखिए, ठीक है, साइलेंसर तुम पार्ट से डालते हो, ठीक है, पूरा बंद करना साइलेंसर। ड्राफ्ट बनेगा, ठीक है ना। क्या काम?
दोस्तों देखिए, ट्यूब को आप ऐसे काट लीजिएगा, ठीक है। काट के ये इस बोल्ट में ऐसे फंसा लीजिएगा, ठीक है। ऐसे फंसाने से क्या होगा कि वो ये भी लोहा है तो टकराएगा नहीं, इसका बीच में एक रबर का वाशर बन गया, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम इसको लगाते हैं, तो वीडियो में बने रहे दोस्तों, आपको मैं बताते रहता हूँ, नया नया अपडेट देते रहूँगा। मेरा यूट्यूब अकाउंट का नाम है, यूट्यूब चैनल का नाम है NE बाइकर्स, ठीक है दोस्तों। ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आप नहीं हो तो मेरे अकाउंट में बिल्कुल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, ऐसे लगाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। बीच में आप वाशर दे दिया रबर का, ठीक है। अब आराम से इसको लगा लीजिएगा। दोस्तों इसमें आपका हथियार ज़रूरत पड़ता है 4 नंबर एलन की, ठीक है दोस्तों। वो आपको बाज़ार से खरीदने का ज़रूरत नहीं, आपका बाइक में ही मौजूद होता है। तो दोस्तों वो एलन की कहाँ पे रहता है मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह बताओ भाई, ये देखिए, ये बैटरी बॉक्स को आप चाबी से खोलिएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद सीट को खोलने के लिए ये लोग को घिसना पड़ता है, ठीक है। इसको घिसने से सीट खुल जाता है। और ये एलन की होता है आपका, ये बैटरी बॉक्स का इस जगह पे होता है दोस्तों। इस जगह पे ऐसा घुसाया हुआ रहता है, वो कंपनी से फ्री से देता है, ठीक है दोस्तों। ये क्यों देता है बोलने से आपका, देखिए ऐसा रहता है। वो क्यों देता है बोलने से ना दोस्तों, क्योंकि गाड़ी अभी मान लीजिए कहीं ख़राब हो गया, ठीक है, रोड में, तो आपका आसपास में कोई मैकेनिक नहीं है, तो आपको हथियार कुछ कंपनी देता है, ठीक है दोस्तों। तो इसका ये देखिए, ये थोड़ा वो ख़राब हो गया, थ्रेड ख़राब हो गया, इसको खोलने के बाद इसके अंदर पे हथियार होता है, ठीक है दोस्तों। तो उसी से आप गाड़ी बना सकते हो दोस्तों। वही थ्रेड खराब हो गया। अभी स्टार्ट करके देखते। चला के पता चल जाएगा। चैनल में बने रहे दोस्तों, देखिएगा। इसको थोड़ा नहलाते, थोड़ा शकल इसका सुधारते। बहुत गंदा हो गया, ठीक है दोस्तों। बाहर में करेंगे ये भाई, बाहर में यहीं पे हाय फ्रेंड्स, सफर कार आता है बनाने। कार कोशिश करना पड़ेगा। दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा था तो वो तो सॉल्व हो गया। तो एक बार हमारा कस्टमर से एक बार बात करते, उन्हें सेटिस्फिकेशन हुआ कि नहीं काम करवा के, कुछ बताइए। सही है, अभी आवाज़ जो था पहले जो था वो अभी सही है, पूरा सॉल्व हो गया, सॉल्व हो गया है। आवाज़ नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अभी क्या क्या प्रॉब्लम था दोस्तों हम बताने वाले हैं। जो हमारा इधर पे हर थंडरबर्ड में यही प्रॉब्लम आता है, ठीक है दोस्तों। जो हमारा इधर पे एक प्लेट होता है, ठीक है दोस्तों, वो प्लेट क्या है कि वो भी एक लोहा है और ये भी बॉडी भी एक चेसिस भी एक लोहा है, ठीक है। तो वो दोनों लोहा टकरा के एक अलग सा आवाज़ तैयार होता है, ठीक है दोस्तों। तो वही आवाज़ आता है इसी का, ठीक है दोस्तों। तो आपका गाड़ी में भी वो आवाज़ आएगा। तो ये इसको क्या करेंगे, ये वो जो पत्ती है उसको निकाल दीजिएगा। निकाल के उसका बीच में आप क्या करेंगे, एक ट्यूब काट के, रबर है ना, 3 ट्यूब काट के तीनों नट का नीचे दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। उस तरह भी सेम। तो फिर वो आवाज़ बंद हो जाएगा दोस्तों।